सभी को प्यार भरा नमस्ते। मेरा चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक कर देने का। तो अभी हम लोग ऑन द वे टू द पेडी फील्ड। गेट खुलेगा। फिलहाल अभी हम लोग दीदी मापचिका पाम हाउस का गेट में पहुंच गया। तो अभी अंदर घुसेगा। ये है पाम हाउस का जो व्यू है। तो ये है पाम हाउस और पीस पॉन्ड भी मिलेगा आपको। और ये पाम हाउस का सराउंडिंग है और पेडी फील्ड भी अंदर पे है। आज मापचिका खेती है। अभी हम लोग खेती जाएगा और खेती में ये आपका चिड़िया भगाने वाला वो सिस्टम बनाएगा अभी। तो इसको आप लोग को अभी हम दिखाएगा वीडियो कर। ये है दीदी मापचिका खेती। खेती बहुत सुंदर है, बहुत बड़ा बनाया है। दीदी का मेहनत यही है, हर साल बनाते रहता है। स्पेशली ये चिड़िया को हम लोग को भगाना है। ये चिड़िया को ये देख क्या जू हाय। ये लोग आज काम करेगा। ये है मरियम, ये लोग आज पबम बनाएगा। अभी हम लोग रबर टिप कतरा है। ये है मेन पोस्ट स्टैंड चिड़िया भगाने का, जो साउंड को यहाँ फिटिंग करेगा। सिरंगो मले पा सीधे करोंगो मले। हाँ क्या अभी हम लोग फार्म हाउस में जाकर दिन का लंच करेगा। उसका किचन में पहुंच गया। समय में ताली का हीरोइन होता ना नता होगा। थोड़ा हल्का लंच करेगा। इसके बाद फिर खेती में जाकर हम लोग कोबम बनाएगा। अभी हम लोग फर्स्ट फ्लोर फार्म हाउस किचन पे लंच करेगा। मीट बना रहे। वाह क्या बोलेगा आज दिन का लंच। ये देखो चिड़िया भगाने का तरीका अभी लगेगा। हाँ हम लोग के लिए निशी में कुबुम बोलते हैं। हाँ ये डाल दिया। अभी तो कंप्लीट नहीं हुआ है। अभी उसमें हो लगाएगा, रोड डालेगा। हाँ ठीक है। खेती ना इतना बड़ा खेती जुलंग। और ये है पीस पाम। ये आज मापचिका पीस पाम है। तो अभी देखो आज मापचिका कुछ दाना दे रहा है। अयो दी केजी भी है ना। ये पूरा बाहर तक आ रहा है। देखो हाँ अयो nanti buka nanti depan खुला आसमान में घूम रहा जैसा लगता है। इसे ये पिकअप फील्ड में से घूमता है तो उससे और क्या अच्छा नजरिया। ये देखो ये बहुत सुंदर। ये 2 दिन से हम लोग काम कर रहे हैं। दोनों पे होता अब ही ना बात क्या था वो जो का लगा वापस रुकी इसे दिन नहीं होने के लिए।
Emang harap dapat lah. इससे डूबे ना, इससे डूबे काम ही नहीं कर सकता है। देखो बनकर बहुत बन लिया, देखो दूर दूर तक बन लिया। ये बनने का तरीका ये है, तो इससे चिड़िया भागेगा। ये देखा है ना, वाह क्या सुंदर। Ini bau dia kan tak malu lagi. Parita na no kita mero. Alo sok alo jokor musun terima. Alo ka o jokor na terima. ये है आज का अबो रेस हाउस। aku tak ada tere bah baria si Nanu tak dong tu si Mariam Alepa good तो यहाँ से खींच रहा है, हाँ देखो। तो वहाँ से अभी बैठकर हम लोग वहाँ से खींचा है ना, अभी इसको खींचेगा। ये देख ये देखो अभी तन रहा है, देख रहा है ना। पार्स वाला ये है सबसे दूर बनाया वाला ये ना, टीना खराब होने के कारण से ना आवाज नहीं देगा, ठीक है। और ये है सेकेंड, ये है थर्ड, बहुत दूर है। ये फोर्थ और ये फिफ्थ, ये सिक्स। टीना अच्छा नहीं है, ये बहुत अच्छा। सिक्स, ये 7, टीना जितना अच्छा वाला डालेगा इतना हीट होता है। 7, ये 8 आटा बनाया है। पोबम जो आटा बनाया है, आटा अच्छा काम कर रहा है, चिड़िया को भगाने के लिए एटलीस्ट अच्छा काम कर रहा है। तो हम लोग का लोकल और अलग बम्बू से बनाया जाता है, ये थोड़ा मिक्सा बनाया गया है। तो 2 दिन का काम हुआ है। और ये खेती जो है हमारा दीदी मच्छी का है, तो बहुत बड़ा खेती है। तो अभी दाल निकल गया, पकने के लिए रेडी है। तो बहुत चिड़िया है यहाँ, चिड़िया खाने वाला जो दान को खाने वाला चिड़िया बहुत है, उस पक्षी बोलता है। तो पक्षी को भगाने के लिए यह सब सिस्टमेटिक करना पड़ा है 2 दिन से। तो अगर इसको बनाया नहीं जाने से ये दान जो पूरा खत्म होता है। और ये चिड़िया लोग इससे खतरा है कि पूरा दान को रातों रात खत्म कर सकता है, पूरा जगह को, इससे चिड़िया लोग। तो इसलिए ये पोबम को बनाया जाता है ताकि उसको भगाने के लिए। तो हर साल यहाँ में बनाया जाता है। और खेती भी ये दीदी हर साल करता है, तो हर साल यही समय में हम लोग ये बनाया जाता है यहाँ। आज हम लोग का काम खत्म हो गया,
खाते हैं।